अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू सनी व्लॉग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज आसमानों पे कितना प्यारा मौसम हो चुका है और ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। अभी तक मैंने अपने चूज़े नहीं खोले और सुबह के 10 बज रहे हैं और मैंने अभी तक इनको खाना भी नहीं डाला। अब मैं इनको खाना डालूँगी। इनका पत्ती है, पुलाव है और कस्टर्ड है, ये सब कुछ मिक्स है। और अभी चलते हैं इनको डालने के लिए। फ्रेंड्स, मैं इधर डाल दूँगी, आप देख सकते हैं मैंने डाल दिया। और अब मैं इनको खोलने जा रही हूँ। क्योंकि मैंने इनको पहले खोला ना, तो ये जो सा मेरा खाना मैंने इनको डाला है ना, इनको जो सा डाला है ना, इन्होंने आके फटाफट खा जाना है। और अब मैं इनको खोलने लगी हूँ। ये सारा कुछ मैं करूँगी। पीछे ये जो इनकी फ्रेंड है कैटो लियोना, ये भी इनका इंतज़ार कर रही है। ये फटाफट खोले। देखिए फ्रेंड्स, ये फटाफट बाहर आ गए हैं और ये खाने लग गए हैं। और देखें, ये भी मुर्गी बाहर आ गई है और ये भी इनके साथ खाएगी। देखिए माशाल्लाह कैसे खा रहे हैं। और ये भी आज मौसम को एंजॉय करेंगे। जैसे आपको पता है, मेरी डक्स ना अल्लाह ताला को प्यारी हो गई थी। अब इंशाल्लाह मैं और रमज़ान के बाद लाऊंगी जानवर और आपके साथ शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, ये देखें, कैटो भी ऊपर आके अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रही है। जैसे कि मैंने आपको पीछे भी बताया था, ये सील मुर्गा 2 माह के लिए चले गया था और 2 माह छोटा था और 2 माह बाद आया, तो माशाल्लाह देख सकते हैं आप कितना बड़ा हो चुका है। उम्मीद है कि आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन व आसानी मिलता रहे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।